الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أَلِفْ لَام مِيم تِلْكَ آيَاتُ الْكِتَابِ الْحَكِيمِ هُدًى وَرَحْمَةٌ لِلْمُحْسِنِينَ الَّذِينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ وَهُمْ بِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه محترم بھائیوں بزرگوں اللہ تبارک و تعالی کے فضل و کرم سے ہم لوگ رمضان المبارک کے مہینے کی برکتیں اور اس کی فضیلتیں حاصل کر رہے ہیں, اس سے اپنے دامن کو بھر رہے ہیں. اب آخری عشرا شروع ہونے کو ہے. یہ آخری عشرا بڑی اہمیت کا حامل ہے, جو آج سے انشاءاللہ تعالی غروب آفتاب کے بعد سے شروع ہو جائے گا. اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اہتمام اور عبادت کا ذوق اور مجاہدہ دو چند ہو جاتا تھا. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہے, کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا دخل العشر احیا اللیل وایقظ اہلہ وجد وشد المحذر. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول, جب آخری عشرا شروع ہوتا تو راتوں کو احیاء کرنے کا اور عبادات سے راتوں کو زندہ کرنے کا معمول رہتا تھا, اور آپ اپنے گھر والوں کو بھی بیدار فرماتے تھے اور خوب مجاہدہ فرماتے اور کمر کس لیتے. اللہ کی عبادت کے لیے آپ مستعدی کے ساتھ تیار ہو جاتے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس عشرے میں اعتکاف بھی فرماتے تھے. اعتکاف کا مطلب ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر میں آ کر اس کو لازم پکڑ لینا اور چند دنوں کے لیے قیام کا ارادہ کر لینا کہ اب ہم اللہ کے در پر پڑ گئے ہیں اور اللہ کے گھر میں آ گئے ہیں, اب ہم یہیں قیام کریں گے. یہ اعتکاف بڑی عبادت ہے جس کا ذکر اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن شریف میں بھی فرمایا ہے. اللہ تعالیٰ نے کعبۃ اللہ کی تعمیر کے متعلق حضرت ابراہیم کو, اسماعیل کو حکم دیا, ان طہر بیتی للطائفین والعاکفین, کہ تم لوگ میرے گھر کو پاک کرو طواف کرنے والوں کے لیے اور اعتکاف کرنے والوں کے لیے, اور رکع السجود اور رکوع اور سجدہ کرنے والوں کے لیے. تو اعتکاف ایک مطلوب عبادت ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کو انتہائی پسند ہے. اعتکاف کرنے والا گویا کہ زبان حال سے, اپنی حالت سے یہ ظاہر کرتا ہے کہ ہم اے پروردگار عالم اپنا سامان لے کر تیرے گھر پر پڑ گئے ہیں اور اب ہم تجھ سے لو لگائیں گے, ہم تجھ سے التجا کریں گے, اور اب ہم اپنی تمنائیں اپنی آرزوئیں تیرے سامنے پیش کریں گے, اور اب ہم تجھ سے لے کر ہی یہاں سے جائیں گے.
आप हमें नवाज दीजिए, हम आपके दर पर आकर पड़ गए हैं। तो ये फकीराना शान से आना कि आपका दर नहीं छोड़ेंगे, ये एहतिकाफ करने वाले की शान होती है। तो अल्लाह तबारक व ताला को ये बहुत पसंद आता है कि बंदा अल्लाह के दर पर आकर पड़ जाए और अल्लाह के दरवाजे को खटखटाता रहे। दूसरे लोग तो बार बार खटखटाने और इसरार करने और बार बार मांगने से नाराज होते हैं, लेकिन अल्लाह तबारक व ताला से जितना चिपक कर और लग कर मांगोगे अल्लाह तबारक व ताला उतना ही खुश होगा। इसरार के साथ मांगना अल्लाह ताला को पसंद है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदनी जिंदगी में एहतिकाफ किया अक्सर। अगर बाज मरतबा आपका छूट भी गया तो आपने फिर उसकी कजा फरमाई, उसकी कजा फरमाई और एहतिकाफ की इबादत नहीं छोड़ी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। इसीलिए उलमाए किराम ने इसको सुन्नत मौकदा फरमाया है कि ये बस्ती वाले लोगों के लिए सुन्नत मौकदा की हैसियत रखता है। और मस्जिद में चंद लोग कर लें या कोई कर ले तो फिर सबकी तरफ से अदा हो जाएगा, लेकिन अगर कोई नहीं करेगा तो फिर सब लोग गोया के एक एक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को तर्क करने वाले होंगे। तो इसलिए हमें एहतिकाफ करना चाहिए और चंद लोग कर ले तो सबकी तरफ से अदा हो जाएगा, लेकिन बहरहाल जो करने वाला है उसकी तो शान ही दूसरी होगी। तो इसलिए ज्यादा से ज्यादा तादाद में हमें एहतिकाफ करना चाहिए। एहतिकाफ की एक फजीलत ये है कि इस अशरे के अंदर एक शब शब कद्र लैलतुल कद्र है जो इस अशरे के अंदर होना ज्यादा मुतवक्के है कि आखिरी अशरे में शब कद्र हो सकती है। वो 21 को भी हो सकती है, 23 को भी हो सकती है, 25 को, 27 को, 29 को या और भी तारीखों में हो सकती है। ज्यादातर गालिब गुमान यही है कि आखिरी अशरे में वो आए। तो वो ऐसी अजीम शान रात है लैलतुल कद्र की। या कुरान शरीफ में अल्लाह ताला ने उसके बारे में फरमाया लैलतुल कद्र खैरुम मिन अल्फ शहर, ये लैलतुल कद्र 1000 महीनों से बेहतर है। तनज्जलुल मलाइकतु वर्रूहु फीहा, फरिश्ते और रूहुल अमीन उसमें उतरते हैं अल्लाह ताला की तरफ से बरकतें लेकर। बिइज़्नि रब्बिहिम, अल्लाह की तौफीक और इजाजत से इन कुल्ले अम्र हर अम्र लेकर उतरते हैं। सलामुन, और वो रात सलामती और बाईस खैर बरकत रहती है। हत्ता मतलाइन फज्र, और सुलुए फज्र तक वही उसकी खैर और वही नूरानियत और वही रूहानियत बाकी रहती है। तो ये रात बड़ी खैर की रात है। 1000 महीने इसको नसीब होते हैं। 1000 महीने का मतलब समझो एक उम्र, एक आदमी की उम्र, क्योंकि 12 महीने का एक साल होता है तो 120 महीने में 10 साल हो जाएंगे तो 80 साल के करीब होते हैं कुछ कमोबेश। तो एक उम्र है पूरी, एक उम्र। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी बड़ी फजीलत बयान फरमाई है कि फरमाया जो लैलतुल कद्र में अल्लाह के सामने इबादत करेगा और अल्लाह की रजा के लिए और अल्लाह के ऊपर ईमान रखते हुए वो अल्लाह के सामने खड़ा होगा तो उसके पिछले गुना माफ हो जाएंगे। मन क़ामा लैलतुल कद्र ईमानं व इहतिसाबन उफिर लहु मा तक़द्दमा मिन ज़म्बी। तो ये छोड़ना नहीं चाहिए। तो मोतकिब आदमी को ये शब कद्र ये इंशाल्लाह ताला उसको मिल ही जाएगी, इसलिए कि वो इबादत करता रहेगा। दूसरे लोग तो इबादत में हो जरूरी नहीं है कि मोतकिब सो रहा है तब भी इबादत कर रहा है, ये खा रहा है तब भी एहतिकाफ की इबादत में तो ये मुसलसल लगा हुआ है। तो उसको लैलतुल कद्र मिलना यकीनी है मोतकिब को। इसलिए एहतिकाफ ज़्यादा से ज़्यादा हमें करना चाहिए और इस अशरे में जो लोग एहतिकाफ ना करें उनको भी इबादत में ज़्यादा से ज़्यादा ज़ौक़ो शौक़ के साथ हिस्सा लेना चाहिए
ताकि उनको लैलतुल कद्र की फजीलत हासिल हो जाए, जो 1000 महीनों से ज्यादा बेहतर है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हजरत आयशा ने पूछा कि मैं शब कद्र का अगर मुझे एहसास हो और गुमान हो कि आज की रात लैलतुल कद्र है तो मैं क्या दुआ मांगू, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये दुआ मांगो, اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عني, ए परवरदिगार आलम आप माफ करने वाले हैं, माफी को पसंद फरमाते हैं, तो आप मुझे माफ कर दीजिए। तो तौबा की रात है, अल्लाह ताला के सामने तौबा की जाए, अल्लाह ताला से माफी मांगी जाए, मगफिरत का सवाल किया जाए। अगर मगफिरत हो गई तो सारे काम बन जाएंगे। मगफिरत का मतलब क्या, अल्लाह ताला हमें बख्श दे, अल्लाह ताला हमारे गुनाहों को माफ फरमा दे, तो तौबा की जाए, अल्लाह ताला के सामने रोया जाए, तो शब कद्र की खैर व बरकत हमें हासिल हो जाएगी इंशाअल्लाह ताला। फिर रमज़ानुल मुबारक में अक्सर लोग ज़कात की भी अदायगी करते हैं, तो ये ठीक है कि रमज़ान मुबारक उसके लिए उन्होंने मुख्तस कर लिया है, कोई हरज की बात नहीं है, वरना तो ज़कात की अदायगी के लिए तो एक साल गुजरना शर्त है। जैसे आपके पास बकरा ईद के महीने में अगर आपके पास निसाब के बकदर माल हो गया, बकरा ईद के महीने में आपके पास निसाब के बकदर यानी 612 ग्राम चांदी जिसकी आ जाए इतना पैसा हो गया, कुछ सोना मिलाकर, कुछ चांदी मिलाकर, या कुछ नकद मिलाकर, या सिर्फ एक ही चीज़ तो चांदी ही चांदी, तो ये सब अगर 612 ग्राम चांदी की कीमत को पहुंच जा रहे हैं तो साहिब निसाब हो गया, तो 40,000 से कुछ कमोबेश जिसके पास माल दौलत है, जो उसकी ज़रूरियात से बचा हुआ है, तो वो साहिब निसाब हो गया। अब बकरा ईद में साहिब निसाब हुआ तो अब अगली बकरा ईद को उसके ऊपर ज़कात फ़र्ज़ हो जाएगी, अब उसको निकालना पड़ेगा, तो रमज़ान से जुड़ी हुई नहीं है ज़कात। बकरा ईद के महीने में अगर साहिब निसाब हुआ है तो एक साल में निकालेगा, लेकिन अगर रमज़ान ही में निकाल देगा तो पेशगी निकाल सकता है, 2 महीने पहले ही निकाल दे, तो इसलिए कोई हरज की बात नहीं है। तो ज़कात ये बड़ी अहम इबादत है, अल्लाह ताला ने ज़कात का जिक्र कुरान शरीफ में नमाज के साथ 20 से ज़्यादा मरतबा फरमाया, वह अकीमुस्सलात व आतुज़्ज़कात, कि नमाज कायम करो और ज़कात अदा करो। नमाज को अल्लाह ताला ने ज़कात के साथ जोड़ा है, कि नमाज बदन का हक है, जिस्म में अल्लाह का हक है, और ज़कात वो माल में अल्लाह ताला का हक है। ज़कात का मतलब होता है पाक होना और बढ़ना, तो ज़कात देने से दोनों फ़ायदे हासिल होते हैं, माल पाक भी हो जाता है और माल बढ़ता भी है। अल्लाह ताला ने फरमाया कि खुद मिन अमवालिहिम सदाकतन तुज़किरुहुम व तुज़क्कीहिम बिहा, कि उनसे उनके माल की ज़कात लो कि जिससे उनको पाक साफ करो आप, तो इंसान का दिल भी पाक होता है, जिस्म भी पाक होता है, माल भी पाक हो जाता है और माल बढ़ता भी है। कुरान शरीफ में अल्लाह ताला का इरशाद है कि यमहकुल्लाहु रिबा व युर्बी सदाकात, अल्लाह ताला सूद को तो मिटा देता है, सूद बढ़ता हुआ मालूम होता है ना हमें, वो आंखों का धोखा है। सूद इंटरेस्ट जो है अल्लाह ताला फरमाता है कि अल्लाह ताला उसको साफ कर देता है, मिटा देता है, तो उससे नुकसान होता है, कोई दूसरा नुकसान आपके सामने जाहिर हो जाएगा, आपको एहसास भी नहीं होगा, बरकत नहीं होगी, क्योंकि वो हराम है सूद लेना। और वयुर्बी सदाकात, और अल्लाह ताला सदाकात को यानी ज़कात को और सदक़े को अल्लाह ताला बढ़ाता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कसम खाकर इरशाद फरमाया कि मा नक़सत सदक़तुन मिन मालिन, सदका करने से माल कम नहीं होता है, सदका करने से माल बढ़ता ही है, ज़कात देने से, सदका करने से माल बढ़ता ही है। कुरान शरीफ में बड़ी वईद आई है, जो लोग माल की ज़कात अदा नहीं करते हैं उनके बारे में अल्लाह ताला ने बड़ा सख्त हुक्म दिया है और धमकी दी है, फरमाया वल्लदीन यकनिज़ून अज़्ज़हब वल्फिद्दा, जो लोग सोने और चांदी को जमा करते हैं, वला युन्फिकूनहा फी सबीलिल्लाह, और अल्लाह के रास्ते में खर्च नहीं करते हैं, फबशिरहुम बिअज़ाबिन अलीम, तो दर्दनाक अज़ाब की उनको खुशखबरी दे दीजिए, यौमा युहमा अलैहा फी नारि जहन्नम, क़यामत के दिन उनका माल
जहन्नम की आग में गर्म किया जाएगा, फतुकवा बिहा जिबाहुहुम, और उनकी पेशानी पर वो चेका जाएगा, वज़ुहूरुहुम, और उनकी पीठ पर, वजुनूबुहुम वज़ुहूरुहुम, उनके पहलुओं पर, उनकी पीठ पर, अगर सामने की तरफ होगा चेहरा तो यहाँ को जलाया जाएगा, फिर वो मुड़ेगा तो जिधर मुड़ेगा उधर ही के पहलू पर जलाया जाएगा, फिर अगर बिल्कुल पीठ पीछे हो जाएगा तो पीठ पर जलाया जाएगा, इन चारों तरफ से उसको जलाया जाएगा उसके माल से। और एक हदीस में तो ये बात फरमाई है कि अल्लाह ताला ने जिसको माल दिया है और वो जकात अदा नहीं करता है तो ये माल उसका एक जहरीला गंजा सांप बन जाएगा, मुस्तिलाफरा, बुखारी की रिवायत है, उसका जहरीला गंजा सांप बन जाएगा और वो उसको डसेगा और कहेगा अना मालू का अना कंजू का, कि मैं तेरा माल हूँ, मैं तेरा खजाना हूँ, मैं तेरा माल हूँ, मैं तेरा खजाना हूँ, फिर वो उससे बच नहीं सकेगा, वो भागेगा भागेगा, वो उसका पीछा करेगा, वो देखेगा मैं कहाँ भागूँ, तो वो खुद ही मुँह में उसके अपना हाथ डाल देगा, वो चबाएगा अस्ता उसका। तो इसलिए नमाज पढ़ने के साथ साथ हमें ज़कात की अदायगी की तरफ भी पूरा पूरा ध्यान देना चाहिए। हमारी माँ और बहनों के पास जो जेवरात होते हैं सोने चांदी के, तो वो भी ज़कात का मसरफ है, यानी ज़कात उनमें बनती है, ज़कात के मुस्तहिक हैं वो जेवरात, तो जेवरात हो, सोना चांदी हो, तिजारत का माल हो, दुकानें वगैरह में जो तिजारत का माल होते हैं, या बेचने के लिए जो प्लाट खरीदते हैं, या बेचने के लिए मवेशी खरीदते हैं, जो बेचने के लिए तिजारत के लिए जो चीज़ भी खरीदी जाती है वो सब में ज़कात बनती है, सोने चांदी में ज़कात बनती है, और जो बैलेंस अपना बचा हुआ है ज़रूरी से ज़्यादा उसमें सब में ज़कात बनती है। तो सारा माल अपना जोड़ लिया जाए और फिर हर साल निकलती रहेगी, ऐसा नहीं है कि 1 लाख पर आपने इस साल निकाल दी तो अगले साल नहीं निकलेगी, 1 लाख आपका बचा हुआ था इस साल निकाली, अब अगले साल फिर 2 लाख हो गया वो, तो वो फिर 2 लाख पर निकलेगी अब, तो ऐसे ही जितना पड़ता रहेगा फिर सब पर निकलती रहेगी ज़कात, और 1 लाख में 2500 रुपये ये ज़कात का ये हिस्सा है कि इतना निकालना है, 40वां हिस्सा, 40,000 में 1,000 रुपये निकालना है ये ज़कात, तो ज़कात निकालना ज़रूरी होता है इसलिए। और जो सूद है वो सूद हम इस्तेमाल नहीं कर सकते, बैंक का जो पैसा है सूद का वो हम इस्तेमाल नहीं कर सकते, वो हमारा हक नहीं है, वो हमारे लिए जायज़ ही नहीं है, और उसमें सदक़े की नीयत भी नहीं करेंगे, वो किसी को दे देंगे, गरीब को, लाचार को, मजबूर को, परेशान को, और ये नहीं कहेंगे कि ये सदक़ा दे रहे हैं, बल्कि ये कि वो हमारी गर्दन छुड़ा रहे हैं, क्योंकि तो हमारा माल नहीं है, ये सूद है ये। और ज़कात में तो अल्लाह की इबादत की नीयत करेंगे हम कि अल्लाह तबारक व ताला के लिए हम इबादत कर रहे हैं, तो इसलिए हमें अल्लाह ताला का तकर्रुब हासिल करना है और आज़ाब से बचना है, अल्लाह ताला हमें अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।